Good morning everyone. As you know that we are doing the chapter concept of aggregate demand and aggregate supply, in which we have already studied the concept of aggregate demand in my previous video. So here today we will continue with aggregate supply. Aggregate demand and its components, two sector model we have done. Today we'll continue with aggregate supply. So here is aggregate supply. Aggregate supply hota kya hai? Sum total of goods and services produced in an economy during a certain period of time. Ek saal ke andar, hamari economy ke andar, kitne goods and services produced ho rahe hain? The value of goods and services. Value of goods and services produced during a year. अब एक चीज़ ध्यान में रखो, जो ये डेफिनेशन मैंने बताई, वैल्यू ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस ड्यूरिंग अ ईयर, ठीक है, इन एन इकोनॉमी, इट इज़ द डेफिनेशन ऑफ नेशनल इनकम एज वेल. इनकम की भी यही डेफिनेशन है. जीडीपी की डेफिनेशन क्या है कि हम लोग क्या देखते हैं वैल्यू एडेड मेथड से, कि जो भी हम जितने भी हमारे गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं उनकी वैल्यू, टोटल गुड्स एंड सर्विसेज की वैल्यू जो एक साल में हमारे बने हैं. सो दैट मीन्स एग्रीगेट सप्लाई इज नेशनल इनकम. दैट मीन्स ए एस इज इक्वल्स टू वाई. And I have already explained you that y is equals to c plus s. Why is equals to c plus s? Suppose y is here 0, consumption is 50 because this is a minimum level of consumption, autonomous consumption at 0 level of income. From where this 50 rupees will come? It will come from savings. This is this savings. Right? When income increases to 100, consumption also increases to 100. That means savings are 0. कुछ भी पैसा सेविंग में नहीं गया. व्हेन इनकम इंक्रीजेस टू 200, कंजम्पशन इंक्रीजेस टू 150. 200 की इनकम है, 150 कंज्यूम किया, बाकी 50 कहाँ गया? वी ट्राइड टू सेव इट, बिकॉज व्हेन इनकम इंक्रीजेस पीपल टेंड्स टू सेव मोर. व्हेन इनकम इंक्रीजेस टू 300, कंजम्पशन इंक्रीजेस टू 200, दैट मीन्स 100 रुपीज इन सेविंग्स. सो दिस इज हाउ अवर इनकम इज मैनेज्ड. इनकम इज इक्वल्स टू सी प्लस एस. इफ वी एड 50 प्लस माइनस 50 जीरो, 100 प्लस 0 100, 150 plus 50, 200, 200 plus 100, 300. So as y is equals to c plus s, and we know that as is equals to y, that means as also is equals to c plus s. So this is the equation. The components of aggregate supply is consumption and savings. So let's move forward. Components of aggregate supply or income, we can say that c plus s. When income is 1000, if we consume 750, that means we save 250, right? So here aggregate supply or income we can write y. So aggregate supply is consumption, whatever we consume, and the saving, whatever we save. Because as income increases, always remember that income increases, consumption also increases and saving also increases with the rate of increase in income. Rate of increase in income is always more than rate of increase in consumption. What people do with the other money, the left money, the people tends to save more as the income is increased. So here we will study consumption and savings. Total income hai ye puri. टोटल इनकम में इतना पार्ट हमने कंज्यूम कर लिया, इतना पार्ट हमने सेव कर लिया. तो इट डिपेंड्स, 401 ये लिखा ना, ये हम सेव कर रहे हैं और ये हम कंज्यूम कर रहे हैं. इससे आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा, टोटल इनकम हमारी इतनी थी, इतना पार्ट हमने कंज्यूम कर लिया, बाकी हमने सेव कर लिया, राइट. कंजम्पशन इज द पार्ट ऑफ इनकम विच इज कंज्यूम्ड एंड सेविंग इज द पार्ट ऑफ इनकम विच इज सेव्ड. सो नाउ एग्रीगेट सप्लाई शेड्यूल. शेड्यूल मीन्स अ टेबल व्हेन वी टॉक अबाउट एग्रीगेट सप्लाई. So income increases from 0 to 10. When income is 0, consumption is 20. This is minimum consumption, minimum level of consumption, right? This is C bar. C bar means minimum level of consumption at 0 level of income. Jo hume chahiye hi chahiye. From where this will we will take? From our savings. So this is this savings, right? When income increases to 10, consumption increases to 25. What is happening? Here also consumption is more and income is less. That money is also we are taking from S. That means savings. This is also this savings. Again, when income increases to 20, consumption increases to 30. Still, consumption in more is more and income is less. Again, we are taking money out of saving. This is also this savings.
इनकम इंक्रीजेज टू 30, कंजम्पशन इंक्रीजेज टू 35. अगेन कंजम्पशन इज मोर देन इनकम, वी टेक इट आउट फ्रॉम सेविंग्स, इट इज कॉल्ड एज सेविंग्स. व्हेन इनकम इंक्रीजेज टू 40, कंजम्पशन इंक्रीजेज टू 40, इट बिकम्स इक्वल, दैट मीन्स जीरो अमाउंट इन सेविंग्स. व्हेन इनकम इंक्रीजेज टू 50, कंजम्पशन इंक्रीजेज टू 45. नाउ हियर इनकम इज मोर एंड कंजम्पशन इज लेस, वॉट अबाउट 5 rupees? We will do the savings. Now it is savings. Up to here, this savings. Here is zero savings. Here is positive savings, right? I hope this one is clear to you. And AS is the combination or addition of consumption and saving. That means 20 plus minus 20 is 0. 25 minus 15. Abhi ho jayega na? 25 plus minus 15. Obviously, 25 minus 15 kitna ho jayega? 10. Aage 10. 30. प्लस माइनस 10, समझ में आया? ब्रैकेट खुल जाएगा, माइनस ही हो जाएगा, दिस विल बी 20. 35 माइनस 5, 30, 40 प्लस 0, हियर वी आर ओनली टॉकिंग अबाउट प्लस, तो ये ध्यान में रखना है, यहाँ हम प्लस ही कर रहे हैं सबको. 40 प्लस 0, 40, 45 प्लस 5, 50. तो नाउ यू कैन सी दिस एएस एंड इनकम, दे आर टोटली सेम. 0, 0, एट 0 लेवल ऑफ इनकम एग्रीगेट सप्लाई 0. 10 level of income, aggregate supply is 10. 20 level of income, aggregate supply is 20. 30 level of income, aggregate supply is 30. Then 40, 40, 50, 50. Is it clear? Now, I'll be explaining you this table along with the curve. We have taken aggregate supply on y-axis and income on x-axis. Now, we know income and aggregate supply is same. But still, we don't mark aggregate supply here. Aggregate supply, aggregate demand are always taken on y-axis, right? This is origin, x-axis. Now what we have to do is, this is a 45 degree line. 45 degree line means, ये जो हमारी line of reference है, यही हमारा AS है. अब तुम देखो ये हमारा AS कैसे है. अब इसको तुम देखते जाओ. ये हमारा consumption आया, यहाँ से consumption शुरू हुआ, क्योंकि ये हमारा क्या हो जाता है, autonomous consumption. Consumption increase होता जा रहा है धीरे धीरे. ये point हमारा वो हो गया जहाँ पर हमारी income और consumption same है, वेयर इनकम एंड कंजम्पशन आर सेम, क्योंकि यही हमारी इनकम लाइन भी है. ये सिर्फ ए एस नहीं है, ये हमारी इनकम लाइन भी है, वाई भी है, वाई और ए एस दोनों है ये. अभी आया कैसे है कंजम्पशन प्लस सेविंग, अभी इसमें मैं सेविंग लगाती हूँ, फिर मैं आपको पूरा डायग्राम एक साथ एक्सप्लेन करती हूँ. ये आ गया आपका डायग्राम. अब देखो ये हम इसको बढ़ा देते हैं, ये माइनस वाई आ गया. जितना हमारा ऊपर ऑटोनॉमस कंजम्पशन है उतनी हमारी डिस सेविंग हो गई नीचे. इसको मैं एस नाम दे देती हूँ. ओ बी इज ऑटोनॉमस कंजम्पशन सी बार, ओ एस इज माइनस सी बार, दैट मीन्स दिस इज डिस सेविंग्स. ओके, कंजम्पशन इज ऑल्सो इंक्रीजिंग, सेविंग इज ऑल्सो इंक्रीजिंग. वेन कंजम्पशन एंड इनकम आर जीरो, अभी ए एस मत देखो, इसको सिर्फ इनकम लो. वेन कंजम्पशन एंड इनकम आर इक्वल, कंजम्पशन वाई इज इक्वल्स टू सी, दैट मीन्स 100 की इनकम आई, हमने सारा कंज्यूम कर लिया, ऑब्वियसली सेविंग कितनी होगी, जीरो. हमारे पास है वाई इज इक्वल्स टू सी प्लस एस, राइट. और वाई कितना है, 100 है, सी हमारा 100 है प्लस एस, 100 इधर चला जाएगा, 100 माइनस 100 जीरो, तो सेविंग कितनी हो जाएगी, जीरो. एट दिस पॉइंट सेविंग इज जीरो, सेविंग इज टचिंग द एक्स एक्सिस. आफ्टर दिस इनकम इज मोर देन कंजम्पशन, हियर कंजम्पशन इज मोर देन इनकम, दिस इज कॉल्ड ब्रेक इवन पॉइंट. ब्रेक इवन पॉइंट इज वेन इनकम इज इक्वल टू कंजम्पशन, राइट. एट दिस पॉइंट सेविंग इज इक्वल्स टू जीरो. आफ्टर दिस पॉइंट इनकम इज ग्रेटर देन कंजम्पशन, इनकम ज़्यादा है कंजम्पशन कम है, ठीक है. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इनकम जब ज़्यादा है तो लोग सेव करना शुरू करेंगे, तो हियर सेविंग्स आर पॉजिटिव. देखो वाई ऊपर आ गया एक्स एक्सिस से, हियर पॉजिटिव सेविंग्स. सो दिस इज सेविंग कर्व, कंजम्पशन कर्व, और इन दोनों का जब एडिशन हो जाता है तो हमारा आ जाता है ये लाइन, जिसे हम लोग वाई लाइन तो बोलते हैं, लाइन ऑफ रेफरेंस, और यही हमारी क्या बन जाती है, एग्रीगेट सप्लाई. ध्यान रहे जहाँ पर वाई और सी इंटरसेक्ट होते हैं, दैट इज कॉल्ड अ बीईपी. बीईपी मीन्स ब्रेक इवन पॉइंट, वेयर टोटल इनकम इज कंज्यूम्ड एंड सेविंग इज जीरो. क्लियर. नाउ एक्स एक्सिस रिप्रेजेंट्स नेशनल इनकम एंड वाई एक्सिस रिप्रेजेंट्स एग्रीगेट सप्लाई. दिस इज एग्रीगेट सप्लाई, दिस इज नेशनल इनकम. सी इज अ पॉजिटिव फंक्शन ऑफ वाई. वाई पॉजिटिव फंक्शन ऑफ वाई, हियर वी आर टॉकिंग अबाउट, बिकॉज सी स्टार्ट्स फ्रॉम द पॉजिटिव वाई, डजंट स्टार्ट फ्रॉम जीरो. ओ बी इज द मिनिमम लेवल ऑफ सी. आई टोल्ड यू दिस ओ बी, दिस ओ बी इज सी बार, दैट मीन्स मिनिमम लेवल ऑफ कंजम्पशन. एफ इज अ बी ई पी पॉइंट,
F, this point is named as F. F means break even point where consumption is equals to income and saving is zero at point M. At this point saving is zero. Any point prior to M, M से पहले कोई भी point, वहाँ पे क्या दिखा रहा है? Minus S. Minus S का मतलब here we are doing dis savings. यहाँ तक हमारी consumption ज़्यादा है, income कम है, तो हम पैसा कहाँ से निकालते हैं? Saving में से निकालते हैं. राइट. एनी पॉइंट आफ्टर एम, इसके बाद का जो पॉइंट है इसमें हमारी इनकम ज़्यादा है, कंजम्पशन कम है. हियर इनकम इज ग्रेटर, तो बाकी पैसा हम कहाँ डालेंगे? दैट मीन्स सेविंग्स प्लस एस. तो एस डैश रिप्रेजेंट्स सेविंग्स. ये जो लाइन है ये सेविंग्स की लाइन है, ये कंजम्पशन की लाइन है, और ये इनकम की और ए एस की लाइन है. सो दिस लाइन इज कॉल्ड वाई और ए एस लाइन. क्लियर? आई होप दिस इज क्लियर टू यू. And the topic of aggregate supply is clear here. In my next video, I'll be continuing with the further chapter. Till here, please try to make this curve. If there is any problem you are facing, you can ask me anytime. Thank you. God bless you all.